क्या आपको लगता है कि पेड़ काटने से हाथी नाराज होता है? नाराज नहीं, सीधा घर तोड़ता है। छत्तीसगढ़ के जंगल में एक लकड़हारा पेड़ काट रहा था। पेड़ कटने की आवाज से हाथी वहां पहुंचा। हाथी को देख लकड़हारा दुम दबाकर भाग गया। अगले दिन लकड़हारा फिर पेड़ काटने के लिए आया। पेड़ कटने की आवाज से हाथी फिर वहां पहुंचा। हाथी को देख लकड़हारा भागा। हाथी को आया गुस्सा। हाथी भी उसके पीछे पीछे गया। लकड़हारा दौड़ते दौड़ते आया और अपने घर में छुप गया। हाथी आया और उसका घर ही तोड़ दिया। लकड़हारा का जान बहुत ही मुश्किल से बचा। अब वो जिंदगी में कभी भी हरा भरा पेड़ नहीं काटेगा।